नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से वीकेबी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे। देखिए, रेलवे एनटीपीसी 2019 का रिजल्ट आ चुका है। सारे विद्यार्थियों ने देखा है। कट ऑफ आप देख ही रहे हैं। 10 लाख सब्सक्राइबर 1 करोड़ सब्सक्राइबर है जिस चैनल के एग्जामपुर जिसका नाम है, उनके महान टीचर विवेक सर जी ने बहुत अच्छे से कट ऑफ बताई थी। 45 कट ऑफ, 30 कट ऑफ, 50 कट ऑफ, और उनको आप लोगों ने सब्सक्राइब किया था। जब मैंने रेलवे एनटीपीसी की कट ऑफ दिखाई थी, एक बार ज़रूर जाके देखें वीडियो में, आपको पता चल जाएगा कि मेरी कट ऑफ एक्सपेक्टेड क्या है। मेरी किसी भी रीजन में कट ऑफ जो मैंने दी है, उसमें मुश्किल से 2 नंबर का भी वेरिएशन नहीं मिलेगा। 90% कट ऑफ मिलेगी, चाहे भले ही आपको किसी ना किसी एक पोस्ट के लिए मिले, लेकिन मिलेगी ज़रूर। मैंने फिर भी कहा था कि 70% से कम कट ऑफ जाना इम्पॉसिबल है। 70% से कम कट ऑफ जाएगी ही नहीं, लेकिन होशियार बन रहे थे सब लोग, पता नहीं क्या क्या कर रहे थे। 2015 का एग्ज़ाम मैं दे चुका हूँ, मेंस दिया था। ये 2019 का था। मुझे खुद पता है डेफिनेटली ये फाइनल सिलेक्शन ज़रूर लेने की पूरी कोशिश रहेगी। अभी तो कह नहीं सकते एग्ज़ाम कब होगा कब नहीं होगा। 15 फरवरी टेंटेटिव डेट है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। पेपर पोस्टपोन होने के 101% चांस इसलिए है क्योंकि रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है। उसकी जो कंडक्ट डेट थी वो अभी नहीं हुई है, तो उसको बोला जा रहा है कि 15 फरवरी के बाद होगा इसका मेंस। देखते हैं, अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये वैकेंसी 2019 की है। बहुत दिन हो गए हैं इसको। अगर ये कंप्लीट हो जाए, 2022 चल रहा है। आप लोगों से यही कहूँगा, अगर चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। किसी भी तरीके की, देखिए एमटीएस 2020 का रिजल्ट जल्दी ही आज या कल में आज सैटरडे है तो आज नहीं आएगा, मंडे को ही आएगा। मंडे को ही आना चाहिए CHSL 2019 टाइपिंग टेस्ट और MTS 2020 का, लेकिन रिजल्ट इसी महीने जनवरी 2022 में आएगा। इसीलिए कहते हैं कि ट्रस्टेबल लोगों से संपर्क बनाएं। देखिए, आप कितने सब्सक्राइबर हैं, आपके चैनल के कितने हैं, उस पर डिपेंड नहीं करता। डिपेंड ये करता है आपने 10 साल पहले नौकरी की, आपने आज ली वर्तमान। तो सिचुएशन ये कहती है कि आप प्रेजेंट में क्या कंडीशन है आपकी, उसके ऊपर। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर, चैनल को सब्सक्राइब कर। आज के लिए मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।